देखो ज़रा इसका मुंह, क्या कोई पहचान सकता है कि ये कौन है? इन्हें लग रही थी बहुत गर्मी और इन्होंने नहा लिया। ये हमारा कन्नू कौवा स्नान करता है, सिर्फ हल्का सा मुंह डुबोता है और अपने पैर। इसको तो नहाना ही नहीं है, गंदा लड़का। तू क्यों नहीं नहाता? देख हमारी वीरा ने पूरा नहाया अच्छे से। पुलन आया मैं भी उन्हें, है ना व्यू? हाँ, कहाँ जा रहा है तू? आजा, आधा आधा